ये जी माशाल्लाह येलो के अंदर है माशाल्लाह, टाटा के अंदर माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत है। ये भी रेड पेयर है माशाल्लाह। इसका साउंड बड़ा बहुत अच्छा है माशाल्लाह। बहुत खूबसूरत है, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। बस टाटा के अंदर बहुत खूबसूरत है, बहुत प्यारा साउंड है इनका, बहुत प्यारा साउंड है। माशाल्लाह खूबसूरत है, बहुत खूबसूरत है। ये देखिए माशाल्लाह, कलर्स के लिहाज से भी देखिए माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है, बहुत ज़्यादा खूबसूरत है माशाल्लाह। बहुत ही प्यारे हैं माशाल्लाह, बहुत प्यारे, बहुत प्यारे। नाइस माशाल्लाह।